हेलो माय यूट्यूब फैमिली। अभी हम आए हैं छत पे और इस यहाँ पे निकलने जा रहे हैं प्लेन। अभी आप लोगों को दिखाएंगे कि कैसे निकलेंगे, है ना गुड्डा? क्या होने जा रहा है गुड्डा? दिखाओ, बताओ। फाइटर जेट निकलेंगे अभी और सारा सब कुछ ना छत पे आके बिल्कुल क्लियर दिखेगा। इतना तो वहाँ जाके क्लियर नहीं दिखेगा जितना यहाँ दिखेगा। सैबू अभी प्लेन निकलेगा, सैबू देखेगा। और सैबू डरेगा तो नहीं? सैबू डरेगा तो नहीं? और हाय, इधर देखो। और मैं दूसरे के छत पर ऐसे आ जाती हूँ पर कोई कुछ नहीं कहता। सैबू डरेगा तो नहीं? प्लेन से डरेगा तो नहीं? अभी निकलेंगे ना, मैं आप लोगों को दिखाऊंगी जितना हो सकेगा, मतलब क्लियर दिखे उतना ही दिखाऊंगी, क्योंकि यहाँ बहुत ज़्यादा क्लियर बिल्कुल नीचे से दिखते हैं अच्छे से।